वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। सो मैं शिवराज और वेलकम बैक टू माय चैनल देवभूमि फार्म्स एंड कोडिंग स्कूल। और आप सामने देख रहे हैं ये हमारा फार्मिंग ट्रैक्टर है स्वराज 855। और क्योंकि हमने काफ़ी टाइम से इसको स्टार्ट नहीं किया था, गेहूं बुआई के बाद खड़ा कर दिया था, तो ये करीब 2 महीने हो गए जब से ये खड़ा ही है, स्टार्ट नहीं किया। तो अभी सुबह सुबह मैंने सेल्फ मार दिया था इसमें, तो वो स्टार्ट नहीं हुआ एक बार में। तो मैंने उसके बाद इसको थोड़ा सा यहाँ से धक्का देकर, यहाँ पे पार्क था ये, धक्का देकर थोड़ा धूप में खड़ा कर दिया। तो अब इसको हो चुके हैं करीब 1 घंटा धूप में खड़ा हुआ। बढ़िया धूप आ रही है। आज है तारीख आज है संडे और तारीख है फरवरी 8 फरवरी है आज, 8 फरवरी संडे। और दिन कल परसों काफ़ी कोहरा लगा हुआ था क्योंकि विंटर डेज नहीं है, तो काफ़ी ठंडा रहता है फरवरी के महीने में भी। अभी 8 तारीख है और इसको अभी फिर से सेल्फ मार के देखेंगे स्टार्ट होता है नहीं होता। अगर नहीं होता तो फिर धक्का देकर या दूसरे ट्रैक्टर से या फिर जो वायर होती है उससे स्टार्ट करना पड़ेगा, दूसरी बैटरी से लगा के। तो डीजल इंजन में ये प्रॉब्लम आ ही जाती है अगर लंबे टाइम तक आपने गाड़ी खड़ी कर ली है। तो हम इसको सॉल्व करेंगे। अपनी सबसे फर्स्ट टेक्निक, धूप में खड़ा कर दो और उसके बाद फिर देखते हैं। तो गाइज़ अभी इसको करीब 1 घंटा हो गया धूप में हमने खड़ा किया है और अब फिर से सेल्फ मार के देखेंगे क्या होता है, देखते हैं। ये देखिए, वाह, अरे वाह, बहुत बढ़िया, एक बार में स्टार्ट हो गया। लगता है ठंडा लग गया था इसको। थैंक यू गाइस, ट्रैक्टर का स्टार्ट हुआ, हम चलते हैं। ये है गोबर की खाद जो कि हमारे ऑर्गेनिक कंपोस्ट है। तो हमने 6-7 कट्टों में भर दिया है और 2 कट्टे और हैं यहाँ पे। इनमें भी हमने थोड़ा बहुत ये भी भर लिया है, डेयरी फार्म वाला। और यहाँ से हमने इसको खाली किया था कल, अगर आपने पुरानी वीडियो देखी है तो हमने एक गड्ढा खाली किया था। इसमें फार्म का वेस्ट भी था, पत्ते उत्ते भी थी और किचन का भी वेस्ट था पूरा, तो वो सड़ गया था। तो खाली करके अब नया डालने लग गया और इसको हमने बंद कर दिया। जो उसमें से थोड़ा कबाड़ आया था, मैं इसको बाहर से ला कर सील कर दिया इसको। तो ये बंद हो चुका है। इसमें अब कुछ महीने में ये भी सड़ जाएगा और तब तक इसमें भरेंगे हम जितना भी वेस्ट आएगा। और अभी मैं आपको लेके चलूँगा उधर ही प्याज में, तो अपडेट दूँगा। आज काफ़ी टाइम हो गया है, करीब 10 दिन से वीडियो नहीं बनाई थी मैंने। और ये जो प्याज हमने पीछे बोया था, जो हमने नर्सरी प्लांट करी थी, उससे हमने प्याज बो रखा है। इसमें हल्का सा गोबर डाल के पानी वानी डाल दिया है। इसकी वीडियो भी अभी अलग से वीडियो बनाऊंगा, इसमें डिटेल्स दूंगा। और यही हम थोड़ी मेथी वगैरह है। और इसमें देखो सीड वो आने लग गया है, इसमें बीज निकलेंगे अब प्याज की। अब ये हम लेके जा रहे हैं, जो हमने प्याज बोया था वहाँ पे डालेंगे इसको ऊपर को। छोटी ट्रॉली जोड़ लेते हैं, उसमें लेके जाएंगे। काफ़ी काम की होती है छोटी ट्रॉली, इसमें जोड़ के इसमें रख के ले जाएंगे। Me?
ये जोड़ लिया है सब, और ये भी जोड़ लिया है, ये भी फिक्स हो गया है सब, ये भी यहाँ पे लगा दिया है कील। और अब चलते हैं फार्म पे, इसमें कट्टे भर लेंगे। कट्टे भरूँगा इसको, रिकॉर्ड हो रहा है प्याज दिया। बंद कर दे ट्रैक्टर, चालू कर दिया। तो ये बात है ऐसे रहते हैं, बाद में जरूरत नहीं है। इसमें ऑर्गेनिक खाद और ये जा रहा है जहाँ पे प्याज हमने बोया है उसमें डालेंगे इसको। 4 कट्टे, 5 कट्टे 2 और आ रहे। ये कट्टे वाले की बीबी उठा ले, एक कट्टे दो देना।
इसको भी देख लो। इसको रहने दो। थोड़ा गिरेगा था ना छोल के नहीं उड़ा। उड़ा दो इसको, चले बंद कर दो। तैयार हो गया आजा, तैयार हो गया आजा। गैस हमने भर दिया और हम लेके जा रहे हैं इसको खेत में। 7 कट्टे हैं। बंद कर दो। तैयार हो गया है। और तो कुछ नहीं लेना ना इसमें।